जुहार जय माँ समलेई मुई पद्मिनी आपण मानकु स्वागत करुछे पद्मिनी टेलरिंग एंड ब्लॉगिंग आर गोटे नुआ वीडियो के केनता अछन आपण माने मुई भल अच्छे आशा करुछे आपण माने भी भल थिबे बोली देखुन संग माने आज मुई बनाउछे कुंदरू तरकारी आ आमे माने तो प्राय समस्त घरे कुंदरू के भाजी करी ही खाइसु तो चलुन आज गोटे अलगा प्रकार बनामा इथि लागि नै कुंदरू लहसुन कच्चा मिर्चा अदा आलू प्याज मिर्सिंगा पतर टमाटो तो चलुन बनामा कुंदरू के हेति लगी पहला धुई धुआ देमा और तापर एंता काटमा देखुन पूरा चीर चीर कर काटी देबे तो चलुन केनता केनता कली सब देखुन वीडियो के जदि भल लगला बोले प्लीज लाइक कमेंट और शेयर करबे।